अस्सलाम वालेकुम। ये पीसीबी आई है हमारे पास ग्री की 1 टन की है और ये काफ़ी जगह से रिपेयर हो के आई है। ये रिपेयर नहीं हुई। इसमें मसला ये आया है कि इसमें आरपीएम नहीं बढ़ रहे कंप्रेसर के, बिल्कुल स्लो आरपीएम पे है। आरपीएम अप हो ही नहीं रहे, बिल्कुल स्लो स्लो कंप्रेसर चल रहा है। तो अब इसमें ये देखो कि इसमें किया क्या है उन्होंने। मैं कोशिश करता हूँ आपको दिखाने की। ये देखें, ये यहाँ पे उन्होंने, ये देख सकते हैं आप, ये सारी रेजिस्टेंस हैं। ये आप सोच रहे होंगे नई लगाई है, नई नहीं लगाई और ना ही नई इस तरह वो लगा सकते हैं। कोई बंदा भी नहीं लगा सकता आम, क्योंकि उनको तजर्बा नहीं होता। ये सिर्फ और सिर्फ किया क्या है, ये उन्होंने सोल्डर आयरन लेके इनके ऊपर सोल्डिंग की है। ये देखें, यहाँ भी हुई हुई है और यहाँ भी हुई हुई है। लेकिन हुआ क्या इसमें, ये किया ये है कि इसमें एक तो 2-3 चीज़ें इसमें ख़राब हुई। तो अगर आप माइक्रोस्कोप में तो भी दिखा सकता हूँ मैं कि इनके साथ सारी इसकी जगह भी, यहाँ पे भी काफ़ी जगह ये सोल्डर पड़ा है। मैं कोशिश करता हूँ आपको, इसको मैं लगाता हूँ कैमरे को वहाँ पे, तो आपको सोल्डर सारा नज़र आएगा पड़ा हुआ इधर। तो इसमें ये देखें, ये जो आईसी लगा इसको भी रीसोल्ड किया है और भी काफ़ी कुछ देखें, ये सारे चेंज वगैरह की है। तो अब इसको करते हैं हम रिपेयर। इसमें मसला ये किस वजह से आता है वो भी मैं आपके सामने शेयर आपसे करूंगा और इसको रिपेयर भी करेंगे अभी हम। तो पहले मैं आपको माइक्रोस्कोप में ज़रा सीधा दिखा दूं कि इसमें क्या क्या हुआ है। तो अब ये देख सकते हैं अब यहाँ पे, तो यहाँ पे ये देखें, एक ये भी पड़ा है, ये देख सकते हैं ये वाला, ये देखें ये भी, ये देखें सही। ये मैंने सोल्डर उठाया है इधर से और इधर से भी, ये भी सोल्डर पड़ा है इसके। तो अब ये ऐसे जो है, ये क्या करता क्या है, ये आगे से आगे चीजों को इन्होंने सारा खराब किया, इसको ठीक नहीं किया, रिपेयर नहीं किया, उल्टा बर्बाद किया इस पीसीबी को। ये देखें कितनी गंदी कर दी पीसीबी, कितनी, ये देखें ये वाली, ये अगर यहाँ पे अगर ये ऐसे बॉल जो बने हुए हैं, ये बॉल जो बने हुए अगर किसी जगह चले गए ये, तो होगा क्या, सारी पीसीबी, ये देखें ये भी डाइसोल्ड हुआ है और ये देखें यहाँ से भी किया हुआ है, यहाँ से भी, और ये देखें सारा जो है ये एक दफा इसका बेड़ा गर्क किया हुआ। अब हुआ गया है इसमें, उनको ये नहीं पता। ये देखें, ये आईसी लगा हुआ है LM2904 लगा हुआ है, ठीक है जी। ये लगा हुआ आपको नजर आ रहा होगा स्क्रीन में बेहतर, ये देख सकते हैं। मैं कोशिश कर रहा हूं कि आपको अच्छे तरीके से नजर आ जाए। ये देखें, ये नजर आ गया होगा नंबर। तो यहाँ पे अगर ये लगा हुआ है इसका, ये देखें, ये भी उन्होंने ये कुछ किया हुआ है यहाँ पे। और ये जो आईसी था, ये देख लें ये वाला, तो ये यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा। ये देखें, ये ऊपर से ये जो लेग है इसकी, ये देखें, मैं नीचे इसके ट्यूजर डाल रहा हूं तो ये देखें ये ओपन ही है, ये देखें, ठीक है। ये नजर आपको ये भी सही करनी पड़ेगी इसकी, ये लेग भी। और उसके बाद इसमें ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे इसके ये जो रेजिस्टेंस है ये लगी हुई है और इसके बाद ये लगी हुई है। इस पे आपने देखना होता है, जब ये आरपीएम इसके कम हो तो ये मसले इसमें आते हैं। तो हमारा तो रोज का काम है, हमें पता चल जाता है कि कौन सी चीज है, क्या फॉल्ट इसमें आया है। तो अब हम बाकी पीसीबी को करेंगे आपके सामने इधर रिपेयर इसको। तो इसको चला के भी देखेंगे, इसको दिखाते हैं हम कि इसमें कौन कौन से फॉल्ट किस किस वजह से जो है आए हैं। तो अब हम आ गए टेबल पे दोबारा, तो इसको चेक करते हैं आपके सामने। ये देखें, मीटर मैंने लगा लिया जी ऑटो पे। तो अब यहाँ पे जब इसको रखते हैं, ये देख सकते हैं अब यहाँ पे मैंने इसको, ये देखें, रख लिया है यहाँ पे। तो ये देखें, ये डेड बता रही हमें ये वाली, ये 15K की है और ये डेड है ये वाली, ठीक है जी, 15K की। तो अब इसे कहते हैं हम इसको, ये देखें, सोल्डर लगाता हूँ मैं इसको। तो सोल्डर लगाने के बाद इसको लेते हैं निकाल, हम निकाल के इसको नई लगा के फिर हम इसको चेक करते हैं कि अगर ये ठीक है तो हमारे जो आरपीएम है वो पूरे इसके कर देगी। ये टेम्परेचर कितना है इसका, 1 मिनट देखना, चेक कर लो। अक्सर ये काम ऐसे होते हैं कि ज़रा थोड़ा सा टाइम इसको लग जाता है, लेकिन वीडियो में हम कोशिश होती है मेरी कि आपको जो भी इंफॉर्मेशन दूं वो ठीक, ओके, हर चीज़ सही हो। ये देख सकते हैं आप, ये अभी हम थोड़ा सा, ये अब थोड़ा सोल्डर आयरन गर्म हो जाए मेरा, तो यूं ही गर्म होगा तो ये उसी वक्त हम इसको निकाल लेंगे। नोज प्लास देना जरा अपना।
हैं। तो ये देखिए, ये हमने दी निकालिए, तो इसको साफ करेंगे। तो अब इसकी हम यहाँ से ले लेते हैं इसकी रीडिंग, तो ये हमें पता चल जाएगा यहाँ से भी इतनी रीडिंग पहले कितनी है। तो ये देख सकते हैं आप यहाँ पे, अब यहाँ पे 15K की हम जो है अप्लाई करेंगे इस पे। तो ये इसमें इसके मसले में यही मसला था इसमें, ये जो डेड हो गई थी ये वाली, तो डेड होने की वजह से यहाँ पे इसके जो है कोई भी रीडिंग हमें शो नहीं हो रही थी। तो अब हम इसके लगाएंगे नई, तो ये हमने अब इसको दिया है लगा जी। तो ये लग गई है रेजिस्टेंस इसकी। अब इसकी वैल्यू भी चेक कर लेंगे और इसको अब ड्राई करेंगे, जरा थोड़ा सा ड्राई भी कराएं, दें जरा, चलाएं। तो अब ये मैंने इसको लिया है जी, ड्राई कर लिया है। तो अब इसको मीटर को हम लगाते हैं जी यहाँ पे रेजिस्टेंस मोड पे, ऑटो पे। ये उठा लें इधर से, ये चीज़ें उठाएं सारी। तो इसमें अब चेक करते हैं कि इसकी वैल्यू अब इसमें क्या दी है। तो ये देखें जी, इसकी वैल्यू जो है ये हमें, ये देखें मिल रही है जी, ठीक है। इस तरह इसमें अब इस तरफ इसको लगाते हैं दूसरी तरफ, क्योंकि ये एक तरफ से इस तरह वैल्यू देती है, तो इस तरफ जाम लगाएंगे, ये देखें जी, ठीक है जी। तो ये अब ओके हो चुकी है जी। तो अब इसकी करें जी पूरी कम्युनिकेशन कर लें, करके इसको चला के एक दफ़ा देखते हैं कि इसके आरपीएम जो हैं ये बढ़ते हैं या नहीं, या स्टेबल रहते हैं। ज़रा इसको थोड़े से, ये ना आपको मैं एडवांस में ये बात बता दूं, ये थोड़ा सा टाइम लेगी। ये नहीं कि उसी वक्त इसके जैसे आम है आरपीएम नहीं बढ़ते इनके, थोड़ा सा ये टाइम लेती है आरपीएम बढ़ने में, ठीक है। ये फौरन इसके आरपीएम नहीं अप होते। ये क्यों नहीं होते और किस वजह से नहीं होते, ये मैं आपको कभी किसी वीडियो में बड़ी तफसील से बताऊंगा कि किन पीसीबीओं के आरपीएम जो हैं वो फौरन अप हो जाते हैं, कौन सी जो है वो किस वजह से कुछ टाइम लेती हैं स्टार्ट होने में, और क्या इसमें क्या क्या वजह होती हैं, ये सारी मैं आपको तफसील दूंगा इनकी। तो ये अब हम लगा देते हैं इनको, सेंसर दें इनके कहाँ हैं जिसके, ये भी ये ये सेंसर मैंने लगा दिए, इसके मुकम्मल चेक कर लेंगे, ओके होगी सारी चीज़ें। तो अब इसको हम देते हैं स्टार्ट। तो ये कुछ टाइम लगेगा इसको, अब आपने, ये इतनी जल्दी नहीं है, कुछ टाइम लगेगा इसको मुकम्मल इसकी चेकिंग को। ये सेट टेम्परेचर 16 मैंने कर दिया। अब कंप्रेसर इसका ऑन होने के कुछ टाइम के बाद इसके आरपीएम जो है जो हम चेक कर सकते हैं बढ़ते हुए। तो ये कंप्रेसर इसका ऑन हो गया जी। ये आप इसकी जो है ये कंप्रेसर इसका, तो ये देखें इसका ये ऑन हो चुका है जी, इसका कंप्रेसर ऑन हो गया है। तो अब इसमें इसके आरपीएम देखते हैं कि ये देखें ये बढ़ रहे हैं आस्ता आस्ता आरपीएम इसके।
ये देखें, ये देखें जी, ये आहिस्ता आहिस्ता इसके आरपीएम जो है ये देखें फुल हो गए आरपीएम इसके। ये आप देख सकते हैं कि आरपीएम इसके फुल हो चुके हैं, जो कि इसके बढ़ते नहीं थे आरपीएम। शुक्रिया जी वीडियो देखने का, आपका बहुत शुक्रिया जी। इसके साथ ही जी खुदा हाफिज। अगर किसी ने ट्रेनिंग लेनी हो, काम कराना हो, ये नंबर आपके सामने है।